अगर हम अंदाज ये इस तरीके से तुलना करें कि पहले की सरकारों में जो केंद्र की योजनाएं हैं और आज जो सरकारें हैं आज जो योजनाएं हैं उसका लाभ अगर हम देखें तो आज हमारे श्रमिक वर्ग को गरीब वर्ग जिसको कहा जा सकता था वो गरीब नहीं है वो काम नहीं करेगा तो देश का नहीं हो जाएगा इसलिए वो अपने आप में सबसे ज्यादा सक्षम है उसकी चिंता तो इस तो वर्तमान सरकार कर रही है ఈ భారత ప్రభుత్వం ఇప్పుడు కోసం అంటే ముఖ్యంగా రైతుల కోసం శ్రామికుల కోసం ఎన్నో పథకాలు రూపొందిస్తుంది ఆ పథకాలన్నీ ప్రజలకు చేరేందుకు కృషి చేస్తూ మరియు ప్రభుత్వ ఉద్దేశం ఏంటంటే ఒక శ్రామికుడు ఒక వ్యక్తి ఖాళీగా కూర్చుంటే భారతదేశానికి నష్టం ఆ నష్టాన్ని ప్రతి ఒక్కరికి పరిగణపించే ఉద్దేశంగా ఇండస్ట్రియల్ వ్యవస్థ తీసుకొచ్చి మరి మీకు అందరికి శ్రామిక న్యాయం చేయడమే ఈ కారణంగా ఉద్దేశం आप लोग डिजिटल ट्रांजैक्शन मोबाइल फोन से ट्रांजैक्शन पेमेंट करने का सब लोग करते हैं क्या यूपीआई पेमेंट फोन पे गूगल पे के अंदर ये सारा ये सारा इधर तक लोग सारे सभी करते हैं एक बार मीडिया कर्मी सबकी तरफ को तो भी घुमा देंगे। सर मीडिया भी लगा रहा है जो इधर दिन अपने करते हैं इधर दिन सभी लोग जो है डिजिटल ट्रांजेक्शन में सब लोग अपना इस्तेमाल करते हैं इनफैक्ट ये मैंने इसलिए कहा कि मैंने इसलिए सब लोगों से हाथ खड़े करने के लिए किया क्योंकि 2017 में भारत माता के 2017 <het kötü> <कि> में जब डिजिटल ट्रांजेक्शन भारत में शुरू किया गया और में चर्चा हो रही थी लोकसभा में तो हमारे दक्षिण भारत के ही सांसद पी. जी ने इसका विरोध किया था कि उन्होंने कहा था कि गरीब लोग डिजिटल ट्रांजेक्शन नहीं कर पाएंगे मगर आज आप लोगों ने अपने हाथ खड़े करके ये बताया और जता दिया कि डिजिटल ट्रांजेक्शन में हर इंसान जो है उसका पार्टिसिपेट कर रहा है और दुनिया में सबसे ज्यादा डिजिटल ट्रांजेक्शन जो है वो भारत में ही किया जा रहा है अमेरिका भी आज ये सोच रहा है कि मैं अपने यहां डिजिटल ट्रांजेक्शन कैसे शुरू करूं वहां पर भी ये डिजिटल ट्रांजेक्शन नहीं चल रहा है డిజిటల్ పేమెంట్ చేద్దామని భారతదేశంలో చర్చ వచ్చినప్పుడు మన దక్షిణానికి చేసిన తమిళనాడు రాష్ట్రానికి చెందిన చిన్నపల్ల గారు ఈ డిజిటల్ పేమెంట్ ను సాధ్యం కావాలని చెప్పి తీర్చం చేస్తూ మాట్లాడడం జరిగింది